لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما على بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر اللهم أجل فرجه وقرب زمانه وكثر أنصاره وأهلك أعداءه أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صلوات أربعين کے حوالے سے کل گفتگو کی گئی تھی بلکہ بظاہر نام میں نے اربعین کا لیا تھا. گفتگو یہ تھی کہ اسلامی اعتبار سے عورت کا رول کتنا اہم ہے اور کتنا افیکٹو ہے. بار بار ایک جملہ میں نے کہا تھا اور وہ یہ کہ بہت سی چیزیں کتابوں میں لکھی تو ہوتی ہیں لیکن آدمی کو اتنا یقین نہیں آتا ہے, اتنا ٹرسٹ نہیں ہوتا ہے جب تک کہ وہ اپنی آنکھوں سے اس کو نہ دیکھے. بلکہ یہ اسٹیج ایسا ہے کہ جہاں پر ہمیں حضرت ابراہیم جیسا عظیم نبی, یہ طے شدہ مسئلہ ہے, ڈیسائیڈڈ کہ 124,000 انبیاء میں پیغمبر اسلام کے بعد افضل ترین نبی حضرت ابراہیم ہے. انبیاء کی بات کر رہا ہوں. وہ بھی ایک منزل پہ کہتے ہیں کہ خداوندہ ارینی کیفا تحیی الموتا, مجھے یہ دکھا دے کہ تو مردے کو کس طرح زندہ کرتا. اور خدا نے محاورتاً ایک لفظ کہہ رہا ہوں, مسکرا کے کہا کہ کیا تمہیں یقین نہیں. جواب دیا لیطمئن قلبی, یقین تو ہے لیکن اپنی آنکھوں سے اگر اس کو دیکھ لوں گا تو اطمینان اور بڑھ جائے گا. تو بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ قرآن میں ہے یقین کامل, صحیح حدیث میں ہے یقین کامل, لیکن اگر آنکھوں سے اس کو دیکھیں تو آدمی کا اطمینان اور بڑھ جاتا ہے. یہ اطمینان خود اپنی جگہ ایک الگ سبجیکٹ ہے کہ کتنا اہم ہے مومن کو اطمینان حاصل کرنا. صرف ایک جملہ کہہ کے میں آج کے موضوع پہ آتا ہوں کہ آقا حسین کا جو اہم ترین ٹائٹل یا لقب قرآن میں استعمال ہوا ہے وہ ہے یا ایتہا النفس المطمئنہ, اطمینان. تو خیر, کل اربعین کے حوالے سے جو بات تھی وہ اصل میں عورت کا رول کتنا اہم ہے اور کتنا افیکٹو ہے, اس کے اثرات اسلامی تاریخ میں کتنے بڑے بڑے انقلابات یا چینجز آئے ان عورتوں کی وجہ سے کہ جو بغیر کسی دنیاوی ہتھیار یا انگریزی میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے ٹولز, اس کے بغیر بھی جیسے قیامت تک کے لیے یزیدیت کا خاتمہ ہو گیا یا مباہلے کے میدان میں. تو کل اس حوالے سے بات ہوئی تھی, آج ایک ایسی گفتگو کرنا ہے اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے. جو اس وقت ہمارا یوتھ ہے, ریلیجیس یوتھ, بالکل ان کی تھنکنگ کے اگینسٹ, اور اس قسم کی سپیچز کے نتیجے میں ان جگہوں پہ نہیں بلایا جاتا ہوں جہاں پر ذرا جوش جذبہ زیادہ ہوتا ہے اور لوگ یہ چاہتے ہیں کہ بس ذرا سی کچھ مار دھاڑ کی بات کی جائے. مار دھاڑ یعنی محاورتاً, گھر سے نکلنا ہے, گھر سے باہر ہے, گھر کے باہر کا یہ فریضہ ہم کو انجام دینا, وہاں پسند نہیں کیا جاتا ہے. لیکن بہرحال جو میری اپنی نالج اور ریسرچ
उसके एतबार से बात करना। वही कल की बात को आगे बढ़ाते हुए कुरान करीम की दो आयतों की मैंने तिलावत की है आज। इसमें से दूसरी आयत वो है जो बहुत ज्यादा इस्तेमाल होती है शादी के मौके पर, जो शादी के कार्ड भेजे जाते हैं, चाहे वो पुराने स्टाइल में छपे हुए हों, चाहे वो आजकल ईमेल वगैरह के जरिए से, उस पर कुरान की जो आयत ज्यादा कोट की जाती है वो यही। जैसे मौत के हवाले से कोई मैसेज आता है तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन लिखा होता, जबकि इस आयत का मौत से कोई ताल्लुक ही नहीं। हाँ, मौत के मौके पे ये आयत की तिलावत करना है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन मौत के हवाले से आई है ये आयत। وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ, कोई भी मुसीबत आए, قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ। लेकिन हमारे यहां ये आयत इस तरह से मौत के हवाले से मशहूर हो गई है कि अगर कोई जबान से इन्ना लिल्लाह कहे तो हम फौरन चौंक के पूछते हैं, भाई किसके मरने की खबर आई। ये एक अलग मौजू है, लेकिन चूंकि मुझे पता चला कि जिस ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेर इंतज़ाम ये तीन रोज़ा नशिस्तें थीं, उसका मेन फोकस कुरान, सही तिलावत, तजवीद, थोड़ा सा तर्जमा, थोड़ी सी तफसीर और भी बहुत सारी रिलीजियस एक्टिविटीज़ हैं, लेकिन मेन फोकस कुरान है। तो इसलिए मैंने ये अर्ज़ किया कि यह आयत बहुत इसका वसी मफहूम है, लेकिन ये आज बात नहीं करना है। बात यह करना थी कि जैसे मौत के हवाले से यह आयत है, उसी तरह जब कभी कहीं शादी होती और दावतनामे आते हैं तो जो आयतें लिखी जाती, अच्छी आदत है बरकत के लिए, तो उसमें ज्यादातर ये आयत जो आज मैंने दूसरे नंबर पे तिलावत की है, जिसका तर्जमा अभी अभी अर्ज करता हूं। उससे पहले यह सूरह रोम की आयत है। सूरह रोम शब कदर में तिलावत किया जाने वाला अहम तरीन सूरा। कल मैंने सूरह अनकबूत की आयत की तिलावत की थी, वो सूरा भी शब कदर का पहला सूरा, और आज सूरह रोम जो शब कदर का दूसरा सूरा। कभी गौर कीजिएगा, शब कदर मींस कुरान की सालगिरह। हर एक की हम लोग बर्थडे मनाते हैं, तो कुरान की बर्थडे है शब कदर, उसमें जो हमको सूरह पढ़वाए गए वो बहुत अहम है, तो ये आयत उसकी। मैं ज्यादा तफसील में नहीं जा रहा, मेरी तफसील बहुत खतरनाक होती है कि असल मौजू रह जाता। और पहली आयत सूरह ज़ारियात की है, वो बच्चे बच्चे को जबानी याद है। मगर इन दो आयतों से आज का सब्जेक्ट शुरू करने से पहले तमहीदन एक बात अर्ज करना है कि जो इस्लाम दुश्मन है, आज के नहीं हमेशा से, तो वो या पैगंबर और मासूमीन की जिंदगी में कोई खराबी निकालना चाहते हैं। अब सैकड़ों एतराजात हैं, खास तौर पर जो नॉन मुस्लिम हैं उनका टारगेट और हदफ होता है अल्लाह का रसूल, और जो अपने आप को सो कॉल्ड मुसलमान कहते हैं उनका टारगेट होता है मासूमीन। बल्कि 17th और 18th सेंचुरी से बाकायदा एक ग्रुप निकला ओरिएंटलिस्ट का, जिनका काम ही यह था कि इस्लाम पर एतराज करना। तो पैगंबर की शख्सियत, पैगंबर की पर्सनालिटी, पैगंबर की जात, बहुत सारी उसमें बातें हैं, आप सुनती भी रहती हैं, कुछ ऐसी हैं जो आम इंसान के लिए जरूरी भी नहीं है। मसलन पैगंबर के जिहाद पर एतराज के इस्लाम तो तलवार से फैला, मसलन पैगंबर की शादियों पर एतराज। खैर, तो मेन टारगेट या रसूल की जात है या कुरान। अब कुरान पे बहुत सारे इतराजात हैं और आज के नहीं हैं, ये 1400 साल से चले आ रहे हैं। हत्ता ये कि मक्के के वो काफिर जो कुरान के शहर में जादू ऐसे मुब्तला थे कि दिन को कुरान की मुखालिफत करते थे, रात को छुप के पैगंबर के घर के करीब बैठ जाते थे और कुरान सुना करते थे। बहुत इंटरेस्टिंग वाकयात हैं, लेकिन जो तीन रोजा तरबियती वर्कशॉप का मौजू है उससे हटकर, तो अब वो वहां से
वो अबू जहल और अबू लहब के जमाने से आज तक। उसमें कुरान पर एक बड़ा एतराज जो हर जमाने में हुआ वो ये कि कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, और इसकी एक दलील, ये मैं दुश्मनों की बात कर रहा हूं, मेरा जुमला याद रखिए, मैंने क्या कहा, कुरान अल्लाह का कलाम नहीं और उसकी एक दलील। ये आज का एक बहुत बड़ा फितना ये भी है। वो क्या, YouTube, Facebook, WhatsApp, अगर इतना सा मेरी तकरीर का जुमला काट कर लोगों तक पहुंचा दिया जाए कि मौलाना कह रहे थे कि कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है और उसकी दलील भी है, तो अब इससे पहले मैंने क्या कहा कि ये दुश्मनों ने एतराज किया है, ये जुमला नहीं, उसके आगे से बात शुरू हो कि कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है और उसकी एक बहुत बड़ी दलील ये, तो बज़ाहिर ये लगेगा कि जैसे मैं अपना नजरिया बता रहा हूं। ये कितनी बड़ी आज खराबी है कि बड़े बड़े उलमा नहीं, मुज्तहिदीन नहीं, मराजे, वो कहते कुछ है और सोशल मीडिया पे कुछ और आ जाता, पता नहीं क्या बात है। कि वो समझदार लोग भी जो वैसे हर वक्त कहते रहते हैं कि सोशल मीडिया के फितने से होशियार रहना, लेकिन जब कोई ऐसी बात किसी आलिम या मर्जे के हवाले से आए फौरन आंखें बंद करके यकीन कर लेते हैं, क्योंकि तो दिल के अंदर उलमा, मुज्तहिदीन और मराजे के खिलाफ एक नफरत मौजूद है जो वैसे भी नहीं मालूम होता इंसान को, ऐसे मौके पे पता होता है, लेकिन ये तो मैंने दूसरा मौजू छेड़ दिया। कुरान अल्लाह का कलाम नहीं, ये मक्के के रहने वाले इस शख्स ने खुद से बनाया और कह दिया कि ये अल्लाह ने नाजिल किया, ये एतराज। अब उसकी एक दलील वो ये लाते हैं, नऊज़ु बिल्लाह, ये जुमला जबान पे लाते हुए भी दिल अजियत महसूस कर रहा, लेकिन दुश्मनों का एतराज। उसकी एक दलील वो कहते हैं कि जो आदमी झूठा होता है ना उसका हाफिजा नहीं होता, फारसी का मुहावरा है कि दुरुगुरा हाफिजा नबाशक, तो कहा कि अगर ये अल्लाह का कलाम होता तो जो पहले दिन कुरान ने कहा वही आखिरी दिन भी कहता, लेकिन चूंकि एक बंदे ने बनाया है और 23 साल में कंप्लीट किया तो भूल गया। अब आज का जमाना तो है नहीं कि सब किताब पे लिखा है, आज अगर हम कोई चीज लिखना चाहें तो पहले पेजेस पलट के देखते हैं कि हमने 6 महीने पहले कहां तक लिखा था, आगे बात को बढ़ाया जाए, वो तो खाली जबानी का 23 साल में भूल गया मोहम्मद कि मैंने शुरू में क्या कहा था, चुनाचे अब उसने दूसरी बात कह दी। यानी कुरान में कंट्राडिक्शन या कुरान की आयतों में तजाद या कुरान की आयतों में टकराव, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग मौजू मिला है दुश्मनान इस्लाम को, और इसके हवाले से ये आज की बात नहीं, कल रात को जो कौमी मरकज की मेन मजलिस हो रही उसमें मैंने अर्ज किया था कि हमारे यहां सबसे कम जिस इमाम मासूम के हालात पर तवज्जो दी गई है वह 11वें इमाम है, लेकिन एक खास कॉन्टेक्स में सबसे अहम 11वें इमाम के हालात, और वह खास कॉन्टेक्स यह है कि 11वें इमाम ने ज्यादा गैबत में आने वाले मोमिनीन के लिए हिदायतें दी, तो खैर वो चीजें दोहराना नहीं चाहता, टाइम बहुत तेजी से निकल जाता है। 11वें इमाम के जमाने के 2-3 ही वाकयात हमारे यहां 2 मौकों पे पढ़े जाते हैं, या इमाम की विलादत का जश्न हो या इमाम की शहादत की मजलिस हो, एक वो राहिब की हड्डी वाला और बादल और बारिश वो वाला वाकया, और एक ये वाकया कि इमाम ही के जमाने में वो फलसफी था जिसने कुरान पर एक किताब लिखना शुरू की कि कुरान में आयतें एक दूसरे के खिलाफ हैं, आज कुरान ये कह रहा है कल ये कह रहा है, और जब उसका एक शागिर्द मदीने में आके इमाम से मिला तो इमाम ने फिर उसको वो जवाब दिया कि अपने उस्ताद तक ये जवाब पहुंचा देना, और जब वहां तक जवाब गया तो उसने जो किताब लिखी थी उसको जला दिया, समझ में आ गई उसके बाद। मैं वो वाकये की तफसील में नहीं जा रहा हूं वरना बात बहुत फैल जाएगी, लेकिन ये वाकया मैंने हल्का सा इशारा क्यों किया कि ये 11वें इमाम के जमाने में किताब लिखी जा रही, आज की बात नहीं, इतना अरसे से कुरान पे एक एतराज है। और वाकअन कुरान में कुछ आयतें हमको ऐसी मिलती जो ऐसा लगता है कि एक दूसरे से टकरा रही, आज ये कहा कल ये कहा, इमाम के कलाम में भी आपको ऐसे वाकयात मिलेंगे, लेकिन उसमें बहुत सारी चीजों की इमाम ने खुद ही
बाद में वजाहत कर दी। छोटी सी मिसाल दे रहा हूं लेकिन बात फैल ना जाए, डर भी रहा हूं। एक आदमी ने आके पूछा इमाम से कि मौला मैं खरगोश खा सकता हूं? तो ये बहुत ही मशहूर मसला है कि हमारी फिका में खरगोश हराम और दूसरी फिका में खरगोश जायज है। खरगोश खा सकता हूं? इमाम ने कहा नहीं हराम। और फिर उसकी एक वजह भी बताई कि असल में ये वो औरत थी जो मसाइल नहीं जानती थी नजासत और तहारत के, और अपनी महाना नजासत के और लापरवाही करती थी, तो अल्लाह का अजाब आया और ये फिर खरगोश बन गई और वो खरगोश तो मर गया। उस शक्ल में अल्लाह ने खरगोश को पैदा किया ताकि कयामत तक लोग उसको देखते रहे खरगोश को और वो गुनाह याद आता रहे। ये फिका में एक अलग चैप्टर है, इसका नाम है ममसूखात, यानी हर वो जानवर जो अजाब वाली कौम की शक्ल में है वो इस्लाम में हराम। खाली खरगोश नहीं, खरगोश की बात आई तो मैंने सोचा एक आध में फिकी मसाला भी बता दूं। ममसूखात, जब पूछा जाता है कि भाई इस्लाम में कौन से जानवरों का गोश्त हलाल है कौन सा हराम है, तो कुछ फार्मूले मिलते हैं। पहला फार्मूला यह है कि ममसूखात जितने हैं वो हराम। और फिर क्या कौन से हैं ममसूखात, इमाम लिस्ट बताते हैं और वजह बताते हैं। हाथी कौन सी कौम थी, चीता कौन सी कौम थी, खरगोश कौन सी औरत थी, बगैर छिलके की मछली वो मर्द जो दाढ़ी मुंडवाते थे और अल्लाह ने अजाब भेजा। अपनी जगह एक बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है लेकिन इस वर्कशॉप के मौजू से हटकर। तो बहुत मशहूर मसला है ये ममसूखात हराम है, खरगोश ममसूख है यानी मस्ख हुआ है। अच्छा ये तो कुरान में भी जिक्र आया खरगोश का नहीं, खुद इस अजाब का कि बनी इसराइल को हमने बंदर बना दिया, कूनो किरादतन बंदर बन जाओ, तो ये वाला अजाब तो कुरान में आया। इमाम ने मना कर दिया। चंद दिनों के बाद एक और मोमिन आया का मौला खरगोश हलाल है या हराम? इमाम ने कहा तुम्हारे लिए हराम। वो चला गया। जो लोग इमाम के पास रेगुलर आते थे कहा मौला वो उस दिन तो आपने ये कहा आज ये कहा, का केस अलग। पहले आदमी ने एक आम मसला पूछा था, ये आदमी हमें पता है कि मुल्क शाम जा रहा है, शाम दुश्मनान अहले बैत का मरकज था उस जमाने में, और ये वो जमाना है कि जब खुल के आजादारी नहीं होती थी, हो भी नहीं सकती थी, तो उस वक्त अगर किसी दुश्मन अहले बैत को यह पहचानना हो कि ये आदमी शिया है कि नहीं, जैसे आजकल तो काले कपड़ों से पहचानते हैं, हमारे कराची में जो दहशतगर्दी थी तो वो जो कमर के ऊपर मातम के निशान होते हैं उससे पहचानते हैं, बाकी आम दुनिया में सिजदेगा रख के कोई नमाज पढ़ रहा हो उससे हम पहचानते हैं, कोई हाथ खोल के नमाज पढ़ रहा हो तो हम उससे पहचानते हैं। अगर कि हज और उमरे पे जाने वालों को पता है कि अफ्रीका से आने वाले बरादरान अहले सुन्नत भी हाथ खोल के नमाज पढ़ते हैं, लेकिन खैर ये आजकल है ना, उस वक्त ये सब नहीं था, तकिये का माहौल था ना, तो इमाम ने बगैर सिजदेगा के भी नमाज जायज की और हाथ बांध के भी जायज की। उस वक्त तरीका था कि उस आदमी को खरगोश खिलाओ, अगर वो खरगोश खा लेगा तो दैट मीन्स वो हमारा, अगर वो मना करेगा तो दैट मीन्स वो इमाम वाला। ये एक पहचान थी उस जमाने में, एक अलामत थी। इमाम ने कहा ये उस इलाके में जा रहा और या इसको वहां पे इस तरह से पकड़ा जाएगा और खरगोश खिलाया जाएगा, तो अगर मैं इससे कह देता कि ये हराम है तो ये वो नहीं खाता और मारा जाता। तकिये के एक स्टेज में हराम हलाल हो जाता। तो अब ये इमाम के कलाम में जो इस किस्म की हदीसें आती उसमें अक्सर तो इमाम ने बाद में खुद ही एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन कुरान, बात घूम के कुरान पे आ गई, कुरान की आयतों में जो टकराव है। अब दुश्मनान इस्लाम ने तो लिस्ट बनाई या आयतों की पूरी किताबें लिखी, वो ग्यारहवें इमाम के जमाने वाला जो था उसको तो इमाम ने उसके शागिर्द के जरिए कन्वेंस कर दिया, किताब उसने जला दी, मगर सब तो कन्वेंस नहीं हुए, तो ये एतराज होते हैं। अब वो जो आयतें चुन चुन के लाते हैं उनमें एक ये आयत भी है जो आज मैंने तिलावत की शुरू। अब इसके जवाब हमारे सामने आते हैं। एक जवाब तो ये आता है कि बाज औकात कुरान की एक आयत आई वो टेम्परेरी है
और चंद महीनों बाद या चंद सालों के बाद वो हुक्म कैंसिल हो गया जो दूसरी आयत आई, अब ये हुक्म आ जाएगा। जैसे आज भी अरब दुनिया में वो पुरानी आयत पे अमल हो रहा है, सारे अरब नहीं, बहुत ही जो जाहिल बद्दू किस्म के। अब मैं मिसाल को खुल के नहीं कहना चाहता कि कुरान में पहले हुक्म आया था कि अगर कोई औरत वो वाला गुनाह करे तो फिर उसे घर में कैद कर दो, घर से ना निकलने दो, फिर खाना और पानी दो यहां तक कि वो मर जाए, और फिर बाद में हुक्म आया कि नहीं वो तौबा कर ले तो सारी चीजें माफ है, या उसके जो 80 कोड़े या जो भी सजा है उसके बाद वो बिल्कुल एक नॉर्मल लाइफ गुजार सकती है। अब ये दो आयतें टकरा रही, एक आयत कहती है कि उसको मरते दम तक घर से निकलने नहीं देना है, सिर्फ इतनी गिजा पहुंचाओ कि उसकी जान बच जाए, दूसरी आयत कहती है कि सजा पाने के बाद वो बिल्कुल नॉर्मल हो गए। ये टकराव नहीं है, पहले वो हुक्म आया वो कैंसिल हो गए। अच्छा, कैंसिल होने की बेहतरीन मिसाल क़िबला अव्वल है। पहले हुक्म आया कि बैतुल मक़दस की जानिब नमाज पढ़ो, बाद में हुक्म आया काबे की तरफ, अब ये हुक्म क़यामत तक के लिए। तो खुलासा ये कि जवाब तो ये, बहुत सारी ऐसी आयतें, और दूसरा जवाब यह कि नहीं, यानी बहुत सी आयतें ऐसी हैं जो पहली कैटेगरी में आती हैं। ये दो जवाब नहीं है, ये दो कैटेगरीज हैं। पहली आयतें पहली कैटेगरी में, जिसमें एक आयत आई फिर बाद में वो कैंसिल हो गई, जिसको हम मजहबी जबान में कहते हैं मनसूख और नासिख। बहुत जरा मुश्किल से अरबी लफ्ज हैं, इसलिए मैंने लफ्ज कैंसिल इस्तेमाल किया। तकरीबन 3500 ऐसी आयतें वो एक जगह पे आपको मिल जाएंगी। अच्छा, दूसरी कैटेगरी है कि नहीं, जो दो आयतें टकरा रही हैं, ये वो कैटेगरी है जो 11वें इमाम ने जवाब भिजवाया था, वो टकरा नहीं रही। पहली आयत में एक आम हुक्म आया, दूसरे में उसकी वजाहत आई, वो एक्सप्लेनेशन जो है उसको तुम टकराव समझ रहे। इमाम ने यही कहा था ना कि अगर कुरान नाजिल करने वाला कहे कि तुम जिस आयत को टकराव कह रहे हो मेरी ये मुराद ही नहीं है, मेरा मकसद तो कुछ और, फिर वो लंबा वाकया हो जाएगा। उसमें ये आयतें, अब देखिए क्या हैं आयतें। 20 मिनट तो मैंने इसी में लगा दिए, लेकिन ये कुरान के हवाले से अपनी जगह एक अहम फार्मूला। पहली आयत है सूरह ज़ारियात की मशहूर और मारूफ, वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने जिनों और इंसानों को इबादत के लिए पैदा किया, इबादत भी याबुदून मेरी इबादत, इबादत सिर्फ अल्लाह की हो सकती है, मैंने इंसानों को जिनों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। लफ्ज है खलका क्रिएशन, अल्लाह इंसान को बनाया गया, पैदाइश में तो कभी विलादत भी आ जाती है, विलादत की बात नहीं हो रही है, ये क्रिएशन, इंसान को क्रिएट किया गया ओनली फॉर द पर्पज ऑफ इबादत। ये आयत हर एक को मालूम, हर एक यकीन भी रखता है इस पर, कोई गुंजाइश ही नहीं शक की। मगर फिर सूरह रोम की आयत आई और इसके अंदर अब तर्जमा सुनिए, वमिन आयात ही अन खलका लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा। अल्लाह की एक निशानी ये, आयत का तर्जमा कर रहा हूं, वमिन आयात ही अल्लाह की एक निशानी यह है कि खलका लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारा लाइफ पार्टनर बनाया, क्रिएट किया, खलका वहां भी वही लफ्ज है खलका, बनाया तुम्हारे लाइफ पार्टनर को, अज़वाजन तुम्हारी बीवियों को, शरीक हयात को, जो लफ्ज भी आपको अच्छा लगे, इन्हें बनाया। क्यों? ले, लाम अरबी में आता है किसी चीज की वजह बताने के लिए। वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला ले याबुदून, वजह क्या है? इबादत। यहां लाम आया ले तस्कुनु, हमने बीवियों को बनाया ताकि वो तुम्हें सुकून पहुंचाए। वजाला बैनकुम मवद्दतन व रहमा, और तुम दोनों के बीच में मवद्दत का रिश्ता कायम किया। मवद्दत मोहब्बत से बुलंद रुतबा, जो आप आया मवद्दत की तफसील में सुनती है। अब मैं इस वक्त तफसील में नहीं जा रहा कि यहां मवद्दत और वो मवद्दत, लेकिन बहरहाल इतना जरूरी है कि मोहब्बत से ऊंचा एक रिश्ता, हमने तुम्हारे बीच में मवद्दत रखी। चले वही तर्जुमा कर लीजिए, उर्दू में तो एक ही लफ्ज है, मोहब्बत रखी, व रहमत रहमा और रहमत रखी। व इन फिजाल आयातिन लकौमी या तफक्करून,
आम इंसान तो नहीं समझ पाएंगे, ये कुरान कह रहा है। जो अकल रखने वाले हैं उनको पता है ये हमारी कितनी बड़ी निशानी है। अब बाकी सारी बातें एक तरफ। इस आयत में अल्लाह ने कहा हमने बीवियों को पैदा किया ले तस्कुनु, ताकि वो तुम्हें सुकून पहुंचे। अच्छा, सिर्फ मालूमात के लिए, मालूमात भी नहीं, याद दहानी के लिए, हर एक को मालूम है लेकिन जरा सा मेमोरी आपके रिफ्रेश हो जाए याद दिलाने के लिए। सबसे बड़ा रिश्ता जो करार दिया गया वो मां का है, मां से ज्यादा रुतबा किसी का नहीं, हत्ता बाप भी बात की कैटेगरी में आता। मशहूर हदीस है जो आपके स्कूल के कोर्स में भी पढ़ाई जाती, कि जब किसी ने कहा कि या रसूल अल्लाह मेरे ऊपर पहला हक किसका, उम्मुक तेरी मां का। अच्छा उसके बाद पैगंबर ने कहा उम्मुक तेरी मां का, अच्छा उसके बाद कहा उम्मुक तेरी मां का, उसके बाद कहा फिर सुम्मा भी, फिर बाप का रुतबा आता। तो खाली एक दर्जा नहीं, तीन दर्जे पैगंबर ने मां का रुतबा बताया। सबसे अजीम रुतबा रिश्ता ये, लेकिन अल्लाह ने जो सबसे पहला रिश्ता बनाया है वो मां का नहीं बनाया है, वो बीवी का बनाया है। सबसे पहला रिश्ता जो इस दुनिया में बना है इंसानियत में, आदम पैदा हुए, अब आदम का पहला रिश्तेदार उनका बाप नहीं है, आदम का पहला रिश्तेदार उनकी मां नहीं है, आदम की पहली रिश्तेदार हव्वा है उनकी बीवी। तो ये जो रिश्ता है ये इतना अहम है कि बाप और मां से पहले अल्लाह ने बीवी के रिश्ते को क्रिएट किया। अब इसमें और बहुत सारी बातें होती हैं जो मैं शादी की महफिलों में जब मुझे स्पीच का मौका मिलता है तो मैं अर्ज करता हूं। सबसे पहला रिश्ता, कुरान कह रहा है कि औरतों को हमने, बीवियों को इसलिए पैदा किया ताकि तुम्हें सुकून पहुंचाए। अब एतराज, शॉर्ट करूंगा बात क्योंकि असल मौजू तो अब शुरू होगा इसके बाद। अब एतराज दुश्मन इस्लाम का, पहली आयत भी कुरान में है, दूसरी आयत भी कुरान में है, तो कहते हैं पहले आप हमको यह बताइए कि आप औरतों को इंसान मानते हैं कि नहीं मानते हैं। तो चले और कोई मजहब वाला होता तो वो तो कह देता कि नहीं औरतों को हम इंसान मानते ही नहीं। या आजकल की 21st सेंचुरी में ये कहने की हिम्मत किसी में नहीं है, दुनिया में इतनी अवेयरनेस आ गई है, वरना पहले तो खुल के कहा जाता था कि औरत इंसान नहीं है, वो सेकेंड ग्रेड, चाहे वो ईसाई मजहब हो, चाहे वो यहूदी मजहब हो, चाहे वो हिंदू मजहब हो। क्योंकि हमारे इंडिया और पाकिस्तान में मुसलमानों में बहुत सारी हिंदुओं की चीजें आई, वहां भी यही था कि औरत सेकेंड ग्रेड की सिटीजन, खाना रखा जाएगा पहले घर के मर्द खाएंगे फिर औरतों की बारी आई, घर में कोई चीज आएगी पहले बेटों को दी जाएगी, बच गई तो बेटियों को दी जाती, और इसी तरह से नजासत के आलम में औरत किसी के करीब न जाए और बहुत सारी फजूल बातें और खुल के कहते थे। लेकिन इस्लाम से तो कोई ये नहीं कह सकता, पहले दिन से ही शहजादी कौनैन का रुतबा और फजीलत बताकर औरतों की अजमत सामने लाई गई, लेकिन वो एक मौजू बदल रहा। तो सवाल करता है दुश्मन इस्लाम कि आप औरत को इंसान मानते हैं कि नहीं मानते हैं? हम कहते हैं मानते हैं, फख्र के साथ कहते हैं कि हम मानते हैं, बल्कि हम कहते हैं कि इस्लाम ही दुनिया का पहला और आखिरी मजहब है जिसने औरत को भी इंसान माना। तो कहा कि पहली आयत कह रही है इंसान मेरी इबादत के लिए पैदा हुए, दूसरी आयत कह रही है कि ये औरतें सुकून पहुंचाने के लिए पैदा हुई, और सुकून अल्लाह को नहीं, नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह को तो क्या सुकून चाहिए, अपने शौहरों को। ले तस्कुनु इलैया, तुम जिनसे कुरान खिताब कर रहा तुमको सुकून पहुंचा। तो यह आयत में कंट्रडिक्शन है कि नहीं? एक तरफ आयत का है कि इंसान पैदा हुआ इबादत के लिए, दूसरी तरफ आयत का है मगर औरत पैदा हुई है सुकून पहुंचाने के लिए। अच्छा, अब ये बच्चों जैसा एतराज है, लेकिन बाद बच्चों जैसे एतराज भी बड़े जब किसी की दुश्मनी पे आमादा, वरना जरा सोचने की बात है कि वो अली का दुश्मन ये कह दे कि हमारे यासिर को तो अली ने कत्ल कराया है, क्यों लेकर आए मैदान में कि फिर वो मारे जाए, और कितने लोगों ने यकीन कर लिया इस भोंडी दलील पर। तो खैर, बात ये थी कि बच्चों जैसा इतराज है, लेकिन कभी जब दुश्मनी होती है ना तो बड़े बड़े अकलमंद भी उसको मान लेते हैं। अब हम जवाब दे रहे हैं, यहां से मेरा मौजू शुरू हो रहा है तकरीबन आधे घंटे के बाद, और वो ये है कि हम कहते हैं यकीन पहली आयत भी सही है, दूसरी आयत भी सही, और औरत इंसान, हर इंसान को अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया, मगर इबादत के तरीके अलग अलग होते हैं। इबादत किसी एक चीज का नाम नहीं। हाँ ठीक है,
नमाज एक इबादत सबके लिए, रोजा एक इबादत सबके लिए, हज एक इबादत सबके लिए जो फुरूए दीन में, लेकिन इसके बाद इबादत के तरीके अलग अलग होते हैं। तरीके अलग होने का मतलब ये नहीं है कि हम ये कहें कि हम ये इंसान नहीं। मर्द की इबादत फुरूए दीन के बाद यह है कि वो रिस्क़े हलाल कमा के अपने घर वालों को दे, और औरत की इबादत यह है कि वो अपने घर में सुकून लेकर आए। तरीका इबादत में फर्क है, जैसे खुद नमाज का तरीका भी कभी बदल जाता, कोई खड़े होकर नमाज पढ़ता है तो कोई लेट के नमाज पढ़ता, हज का तरीका बदल जाता। जो खवातीन हज पे गई हैं और बावजूद हर दवा और इंजेक्शन के नजीस हो जाती हैं, उनको पता कि फिर उनके हज का तरीका ही बदल जाता, हज करती और सही हज होता है लेकिन मुख्तलिफ तरीके से। तो गर्जी कि आयत में तजाद नहीं, पहली आयत एक फार्मूला दे रही है इबादत के लिए, दूसरी आयत तफसील बता रही है कि औरतों की इबादत यह है तो मर्दों की इबादत यह है, तो यह कॉमन इबादत है दोनों के लिए। तो औरत की क्रिएशन का मकसद कुरान ने बताया सुकून। अच्छा अब आइए, अब आजकल के माहौल में यह बात कहना बड़ा मुश्किल है ना, क्योंकि आजकल तो औरतों को भी उभारा जाता कि जी तुम भी घर से बाहर निकलो और बाहर की एक्टिविटीज, वो है उसका इंकार नहीं किया जा रहा, लेकिन हर चीज इस्लाम में स्टेजेस के साथ है। अब आइए इसमें वो हदीस भी सुन लीजिए जो मैं बहुत पढ़ता रहता हूं, और फिर उससे हमारा मौजू, ये जो तरबियती वर्कशॉप है वो तो सिर्फ आपको ये याद दिलाना कि अल्लाह ने आपको क्यों पैदा किया, अपने और मर्दों के फर्क को, यानी फिर एक जुमला शुरू में कह दूं, औरत और मर्द दोनों इंसान है, दोनों बराबर है, जिम्मेदारियां अलग। एक मुल्क के अंदर फॉरेन मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर, ये दो बहुत अहम पोस्ट होती हैं, वजीर दाखला और वजीर खारजा, दोनों का स्टेटस बराबर होता है, दोनों की ड्यूटीज अलग होती हैं। और ड्यूटीज अलग होने का मतलब ये नहीं है कि वजीर दाखला वजीर खारजा से ज्यादा अहम बन गए, ये मैं आम ओहदों की बात कर रहा हूं। अब अगर कोई वजीर दाखला किसी हुकूमत के बहुत ज्यादा करीब है, उस कुर्बत की वजह से वो ज्यादा इख्तियार इस्तेमाल करे, वो अलग बात है, लेकिन दुनिया के हर मुल्क में ये दो वजारतें बहुत अहम है, लेकिन दोनों बिल्कुल बराबर, काम दोनों के अलग अलग, ये इनके काम में इंटरफेयर ना करे, वो उनके काम में इंटरफेयर ना करे। सरकारी ऑफिस ग्रेड 21 के सारे ऑफिसर बराबर हैं, लेकिन ये इस महकमे का सेक्रेटरी है, वो उस महकमे का है, वो अपने डिपार्टमेंट को देखेगा, ये अपने डिपार्टमेंट, इसका मतलब ये नहीं कि इसका ग्रेड 21 वो ग्रेड 21 से कम, वक्त नहीं है और जरूरत भी नहीं, समझदार मजमा लग रहा। तो औरत और मर्द बराबर हैं, लेकिन जिम्मेदारियां अलग है, वो जिम्मेदारियां अलग को पहले समझ लीजिए, फिर मैं उस मंजिल पर भी आऊंगा, शायद आज ना सकूं तो कल आखिरी तकरीर। मुबाहिला घर से बाहर का जिहाद, करबला घर से बाहर का जिहाद, लेकिन स्टेज। तो अभी वो हदीस सुन लीजिए, बहुत मशहूर हदीस है, अब मुझे नहीं पता कि आपने कितनी दफा सुनी है, मैं तो इतना पढ़ चुका हूं कि जब मैं खवातीन की मजालिस पढ़ता हूं, बहुत पढ़ता हूं या दर्स देता हूं, तो औरतें पहले से ही रिक्वेस्ट करती हैं पर्चों पर, दो नंबर, एक शहजादी के वाकयात में पढ़िएगा, हम सिर्फ शहजादी को नहीं मानते, 13 और मासूमीन को भी मानते हैं, जरा कुछ उनके बारे में भी, क्योंकि जो आता होगा खवातीन की मजलिस, खास तौर पे कोई मर्द अगर कोई खिताब करने आए तो शहजादी ही के वाकयात सुना सुना के आपको जाता होगा। और दूसरी ये रिक्वेस्ट होती है, ये वाली हदीस ना पढ़िएगा, लेकिन चूंकि यहां तो कोई रिक्वेस्ट नहीं आई है, और अच्छा है कि नहीं आई है, तो मैं पढ़ देता हूं अस्मा। अच्छा, अरब में ये एक बहुत मशहूर नाम है, बास दुश्मन अहले बैत खवातीन का भी यही नाम है, कट्टर दुश्मन अहले बैत, और अहले बैत के घराने से ताल्लुक रखने वाली बास खवातीन का भी यही नाम है, कट्टर दुश्मन अहले बैत के लफ्ज की तशरी नहीं कर पा रहा हूं, लेकिन जो खातून मौला के खिलाफ मैदान में उतरी उनकी बड़ी बहन, और जिन्होंने कैसा अपने शौहर और बेटे को, शौहर मुहिब्बे अहले बैत थे, कैसा चेंज करके दुश्मन अहले बैत बना दिया, और बेटा तो खैर पाला ही उसने, ये वो भी अस्मा, और अस्मा बिनते उमैस जो खुद मौला की भी बीवी थी, और उससे पहले उनके बड़े भाई जाफर तैयार की भी बीवी और बेवा थी, लेकिन ये नाम जो अभी मैंने लिया ये तीसरा इनसे हटकर है।
बाज़ औक़ात वज़ाहत करना पड़ती है। अभी अभी मैं कहाँ मजलिस पढ़ रहा था, शायद अटलांटा में, कि एक बच्ची ने सवाल कर लिया कि मौलाना जो कल आपने मसाए पढ़े तो बिल्कुल गलत पढ़े। मैंने क्या गलत पढ़ा बताइए, कहा इतनी दुश्मन अहले बैत औरत और आप जो है मसाइब में उनका जिक्र कर रहे हैं। मैंने कहा कौन? कहा वो जो आपने मसाइब पढ़े के कैद खाने में वो हिंद आई, तो वो तो ये जो आपने हिंद पढ़ा इसने तो जनाब हमजा का कलेजा चाक खाने की कोशिश की थी और उनके नाक कान काटे थे और उनकी पसलियां छुरी से काट के कलेजा निकाला था। मैंने कहा वो हिंदा ये हिंद, जमीन आसमान का फर्क, जमाना अलग, कहाँ की बात कहाँ कर रही? ओहो सॉरी सॉरी, मैं तो कन्फ्यूज हो गई, नाम एक जैसे। तो इसलिए मैंने वजाहत कर दी कि बाद में कोई आपको कन्फ्यूजन ना हो, ये असमा बिल्कुल मुख्तलिफ। मस्जिद नबवी और सुबह का वक्त है जो भरी होती है मस्जिद असहाब रसूल से, क्योंकि रसूलुल्लाह हर नमाज सुबह के बाद एक सेशन रखती सवालों जवाब का, उसके बाद लोग अपने अपने कामों पे चले जाते हैं। बहुत लोग आते हैं उसके अंदर जिसको रसूल से जो सवाल करना हो, वो लोग भी आते हैं जिनको कोई सवाल नहीं करना है, सुनना है कि दूसरे लोग पूछ रहे हैं, शायद हमें भी अपने काम की कोई बात मिल जाए, अगर कि रसूल की हर बात काम की होती। आमतौर पर खवातीन इस वक्त नहीं आती। एक लंबी तड़ंगी औरत, ये जुमला था कि एक लंबी तड़ंगी औरत हिजाब के साथ मस्जिद नबवी में दाखिल हुई, और जैसे ही दाखिल हुई तो इतने बड़े मर्दों के मजमे में एक औरत, लोगों ने उसको हट के रास्ता दिया, वो आगे बढ़ती चली गई। वरना रसूल का तरीका था फर्स्ट कम फर्स्ट, जो पहले आया है वो आगे बैठेगा, पहला सवाल वो करेगा, सिवाय कोई अर्जेंट मसला लेके आए तो उसके लिए रसूल ने खास रास्ता बनाया था। आप में से जो हज और उमरे पे गए हैं उनको वह रास्ता दिखाया गया होगा कि रसूल ने एक इमरजेंसी लाइन बनाई थी कि अगर किसी का अर्जेंट मसला है, जवान बेटे का एक्सीडेंट हो गया, वो आखिरी सांसें ले रहा है, इसको रसूल से दुआ कराना है, अगर ये क्यू में लग जाए तो जब तक इसकी बारी आएगी बेटे का तो मसलन स्वयं भी हो जाएगा। एक खास लाइन, यहां से जो आएगा सब लोग उसको रास्ता देंगे। खैर ये तो मैं जरा सी तफसील में चला गया। ये औरत आम रास्ते से आई लेकिन औरत थी, और पूरे मजमे में एक ही औरत थी, रास्ता दिया आगे बड़ी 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 यहां तक रसूलुल्लाह के सामने पहुंच गई। कहा या रसूलुल्लाह, पहले मैं आपसे कुछ सवाल करना चाहती हूं, उसके बाद फिर आप मेरे एक सवाल का जवाब दीजिएगा। पहला सवाल मेरा यह है कि अल्लाह मर्दों और औरतों दोनों के लिए है कि खाली मर्दों के लिए? सबके लिए। अब मैं जल्दी जल्दी गुजर जाता हूं, इनकी जरूरत नहीं। आप सिर्फ मर्दों के रसूल हैं कि औरतों और मर्दों दोनों के? दोनों के। कुरान सिर्फ मर्दों के लिए आया कि औरतों के लिए भी आया? का दोनों के लिए आया। इस्लाम खाली मर्दों का है कि औरतों का है? शरीयत खाली मर्दों की है कि औरतों की है? नमाज खाली मर्दों की है कि औरतों की है? रोजा खाली मर्दों पे है कि औरतों पे है? हज खाली मर्दों पे है कि औरतों पे है? वो सारी बातें करते करते एक बार इस सवाल पे पहुंचे फुरुए दीन। एक लिस्ट है ना, अव्वल नमाज, फिर रोजा, फिर हज, फिर खुम्स, फिर ज़कात, का जिहाद, वो आपने खाली मर्दों पर वाजिब किया। अच्छा औरतों पे वाजिब नहीं किया तो जरा सा औरतों को खुश होना चाहिए। कभी ऐसा होता है ना कि कोई अगर सहूलत मिल जाए तो आदमी खुश होता है। एक मिसालन एक बात अर्ज कर रहा हूं, हकीकत ना समझ लीजिए, थोड़ी हकीकत भी है। सफर में जाते हैं, चार रकत की नमाज दो रकत हो जाती है, जरा सी खुशी होती है या आज जो है ना वो आधा। अच्छा मैं अपनी बात नहीं कर रहा क्योंकि मैं हूं कसीर उस सफर, मुझे सफर में भी नमाज पूरी पढ़ना है, लेकिन मैं आम एक बात करता हूं। गर्मियों के अंदर रमजान आ गया, हम सफर पे चले गए, रोजे माफ तो नहीं, इस वक्त तो रोजा छोड़िए, सर्दियों में रखेंगे जब इतने मुन्ने से रोजे होंगे मसलन। तो एक कोई जब सहूलत मिलती है तो खुशी होती है ना, तो औरतों को खुश होना कि जिहाद मर्दों पर है औरतों पे नहीं। लेकिन मसला यह है कि अल्लाह के रसूल उस वक्त मदीने में जिहाद के इतने सवाब बता रहे हैं, रोजाना मदीने पर अटैक हो रहा है। भाई जब तक मुसलमान मक्के में थे काफिरों ने कभी अटैक नहीं किया, जरूरत ही नहीं। मदीने में रसूल 10 साल रहे, 10 साल में 80 जंगें हुई, 10 साल में 80। वही 10वें इमाम का वाकया ना कि जब मुतवक्किल की माँ ने एक मन्नत मानी थी कि मेरा बेटा ठीक हो गया, मुतवक्किल मुतवक्किल अरबईन में याद आता है, मुतवक्किल जिसने जियारत पे पाबंदी लगाई थी, हाथ कटवाए थे, पांव कटवाए थे, इमाम मजलूम के रोजे पर दरियाए फुरात जारी करना चाहा था बैलों का हल, ये जालिम बीमार पड़ा, माँ फिर माँ है, मन्नत मानी।
अगर मेरा बेटा ठीक हो गया मैं कसीर माल राह खुदा में दूंगी। बेटा ठीक हो गया, वो भी दसवें इमाम ने एक नुस्खा बताया था, क्योंकि ये तो अहले बैत का तरीका है ना, लौला अली लहला का फलान के दुश्मन भी आता है तो मदद करते हैं। तो अब जब वो ठीक हो गया तो मां को मन्नत बढ़ाना, लेकिन मन्नत थी कि माले कसीर राय खुदा में दूंगी। कसीर बहुत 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 किसे कहते हैं? अब वो चकरा गए, किसको बहुत कहेंगे? बादशाह की मां। हो सकता है कि जो एक आम आदमी के नजदीक बहुत हो वो मलका के नजदीक कुछ भी ना हो, लेकिन अल्लाह की तरफ से मन्नत मानी थी ना, तो अब वो परेशान। तमाम उलमा से उसने पूछा, हर एक ने अपनी अपनी अकल से जवाब दिया। जब दसवें इमाम के पास ये मसला आया, दसवें इमाम ने कहा 80 दिरहम। अब वो तमाम उलमा जिनके जवाब को दसवें इमाम ने गलत करार दिया था, सब ने एहतजाज किया, ये कहां से आप लेके आ गए? का कुरान की आयत सूरह तौबा, वलकद नसरकुमुल्लाहु फी मवातिना कसीरा व यौमा हुनैन, अल्लाह ने कसीर जंगों में तुम्हारी मदद की। इमाम ने कहा, रसूल ने कितनी जंगें लड़ी? 80। तो मतलब 80 को कुरान ने कसीर कहा है। इससे मैं ये साबित करना चाह रहा हूं कि रसूलुल्लाह के जमाने में 80 जंगें हुई 10 साल, हर साल यानी तकरीबन एवरेज लगाइए 8, 12 महीनों में 8 दफा लश्कर इस्लाम तैयार होता, थक जाएगा ना आदमी। तो पैगंबर हर दफा जिहाद की फजीलत, मुजाहिद का रुतबा, मैदान में जाने का सवाब, शहीद होने का रुतबा, कामयाब वापस होने का रुतबा, इतने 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 कसरत से खुतबे देते हैं कि औरतों के दिल में यह तमन्ना पैदा हो कि इतना बड़ा सवाब वाला अमल हमको क्यों नहीं मिल रहा। लेकिन वापस में बातें कहके रह गई। अस्मा कहती है कि यार रसूल अल्लाह, मदीने की औरतों में डिस्कस होता कि हर इबादत के सवाब में आपने मर्दों और औरतों को बराबर से शरीक किया। जो मर्द की नमाज का सवाब है वही औरत की नमाज का सवाब। जो रोजा, अब मिसालें क्या दूं, वक्त नहीं, लेकिन जिहाद इतनी बड़ी इबादत, एक तरफ आप सवाब भी इतना बता रहे हैं, या तो सवाब ना बताइए, चुपचाप कहें कि चलो मैदान में, सवाब भी इतना बता रहे हैं, हम सुन भी रहे, और हमसे कहा जाता तुम नहीं जा सकती जिहाद के लिए। कुछ औरतें निकली हिम्मत करके, वापस कर दी। तो आज हम औरतें ये डिस्कस कर रही हैं कि ये हमारे साथ एक तरह का इनजस्टिस या नाइंसाफी, लेकिन आपके पास आके पूछने की हिम्मत किसी में नहीं। एक हैबत होती है ना, एक जलाल, एक रोब, बहुत सी बातें आदमी अपने बाप से नहीं पूछ सकता, डर नहीं है उसका एहतराम। तो मैंने औरतों से कहा कि इसमें भी एहतराम ही किया, एक हक बात पूछना है, मैं कोई तौहीन करने नहीं जा रही। तो या रसूल अल्लाह, आप ये बताइए कि आखिर आपने हम औरतों को इतने बड़े सवाब से महरूम क्यों किया? पैगंबर मुस्कुराए। पहले तो मजमे को देखो, तो भरा मजमा, और फिर औरत की गुफ्तगू शुरू हुई, सब अटेंटिव हो गए। पैगंबर ने कहा, तुम लोगों ने आज तक किसी मर्द को भी देखा है कि इतने अच्छे तरीके से उसने अपनी बात कन्वे की? इससे सीखो किस तरह बात की जाती। सवाल भी सही था और अंदाज भी सही था। पैगंबर ने मर्दों को गैरत दिलाई और उसके बाद कहा कि तुझसे किसने कहा कि औरत का जिहाद नहीं है और वो सारे सवाब से महरूम है? कहा, या रसूल अल्लाह, फुला फुला औरत फुला मौके पे निकली थी, आपने उसको वापस कर दिया। कहा, मैंने वापस किया, ये तो नहीं कहा कि जिहाद नहीं। फिर वो हदीस इरशाद फरमाई जिसमें सिर्फ 4 लफ्ज हैं, लफ्ज जुमले नहीं, 4 लफ्ज, और 4 में से 2 लफ्ज तो उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं, तीसरा हदीस किसा की वजह से हमारे कान वाकिफ हैं, चौथा एक नया लफ्ज होगा। कहा, जिहादुल मरअते हुस्नु तबाउल, जिहाद अल मरअ हुस्न अत्तबाउल। मरा कहते हैं अरबी में औरत को, यह नया लफ्ज, औरत का जिहाद है हुस्नु तबाउल। तबाउल हम फातिमतो व अबूहा व बालुहा, तबाउल शौहर और घरदारी। औरत का जिहाद है अपने घरदारी को हुस्न अच्छे तरीके से अंजाम दे, यही उसका जिहाद, ये औरत का जिहाद। तो इबादत दोनों कर रहे हैं, मर्द की इबादत भी जिहाद है फुरुए दीन में 6 नंबर, औरत की इबादत भी जिहाद है, लेकिन मर्द का जिहाद है मैदान में निकलो, तीरों तलवार के जख्म खाओ, भूखे और प्यासे रहो, तब तुम्हारा जिहाद होगा। औरत का जिहाद है घर में रहो और घरदारी को सही तरीके से संभालो। अच्छा, अब इसका मतलब ये नहीं है कि मर्द सिर्फ मैदान में निकले दूसरे काम ना करे, तो इसका मकसद ये भी नहीं है कि औरत सिर्फ घरदारी संभाले और दूसरी जिम्मेदारी अदा ना करे। वो दूसरी जिम्मेदारी अब कल ही आ सकेगी, क्योंकि तकरीर का वक्त तकरीबन खत्म हो रहा। लेकिन इस हदीस को
मैं अपने अल्फाज में जब पेश करता हूं तो वो भी सुन लीजिए ताकि ये बात कल रिपीट ना करना पड़े। तो पहली बात तो ये, तरीका अलग है दोनों का जिहाद। और इसका मतलब ये नहीं जो बहुत से लोग ये समझते हैं कि मौलाना ने ये कहा कि औरतें सिर्फ घर में बैठे और कोई काम ही ना करें, ये तो नहीं कहा ना। जैसे मर्दों से ये तो नहीं कहा ना कि सिर्फ तुम मैदान में तलवार ही चलाते रहो और कोई काम नहीं करो। तो पहले ये गलतफहमी दूर कर दूं, एक जुमले में दूर की है क्योंकि वक्त नहीं है, बाकी कल बात होगी। लेकिन पहले तो एक बात ये समझ लीजिए कि जिहाद उल मरअते हुस्नु तबाउल, औरत का जिहाद है घरदारी को बेहतरीन तरीके से अपने घर को संभाले। और जब ये पैगंबर ने जुमला इरशाद फरमाया तो सवाब में दोनों को बराबर कर दिया। अब एक हदीस खाली सिर्फ नमूनतन और फिर मेरी तरफ से जरा से इस जुमले की वजाहत और फिर मेरी तकरीर खत्म, जो आपके सवाल अगर हैं तो वो इसका सिलसिला शुरू होगा। मेरा जुमला यह है कि यह हदीस आपने बहुत सुनी होगी, दो हदीस हैं। मुझे ये पता ये मालूम करके खुशी हुई कि यहां जिस ऑर्गेनाइजेशन के तहत ये प्रोग्राम है उसमें कुछ अहकाम भी सिखाए जाते हैं, बहुत जरूरी। तो पहला मसाला, पहली तो एक आम हदीस कि औरत जिस वक्त प्रेग्नेंट होती कल मुजाहिद वो ऐसा है जैसे मैदान जंग में जिहाद के लिए बैठी 9 महीने। अब हो सकता है कि कुछ दिनों के बाद प्रेगनेंसी पता चले, फजूल बहसों में ना पड़े, जब जितने अरसे में प्रेग्नेंट है वो गोया मैदान जंग में बैठी। मर्दों का जिहाद कितने दिन का होता है, बदर कितने दिन की थी, 2 घंटे, ओहद 1 दिन, खैबर मौला के आने से पहले तो उसको हम जिहाद ही नहीं मानेंगे, मौला ने 1 घंटे में फतह की, खंदक 1 दिन। मर्दों को सारा सवाब 1-1 दिन में मिल रहा है, औरत को उतना सवाब 9 महीने मुसलसल मिल रहा है जो मुजाहिद का सवाब और जिम्मेदारी भी। मुजाहिद मैदान में कैसे बैठता, होशियार अलर्ट, जो उर्दू का एक मुहावरा है कि पत्ता खड़का बंदा भड़का, जरा सी कोई आवाज आई चौंक गया, दुश्मन तो नहीं आ रहा। मैं सारी चीजें बता के आपका वक्त जाया नहीं करना चाहता, मैदान जंग में कितना होशियार बैठना पड़ता, जरा सी कोई आवाज आती है फौरन चौंक के देखते हैं, दुश्मन तो कहीं सर पे नहीं आ पहुंचे। 9 महीने औरत को ऐसे गुजारना, ये जिम्मेदारी और वो सवाब है कि मर्द जिस सवाब को सिर्फ 1 दिन ले पाता है औरत को सवाब 9 महीने हासिल करती। दूसरी हदीस, अगर डिलीवरी के दरमियान कोई औरत मर जाए तो वह शहीद है, लफ्ज शहीद तो मैदान जंग का टाइटल है ना, शहीद, ये औरत को मिल रहा। तो औरत का जिहाद ये बताया गया, इसमें और बहुत सारी हदीसें, वक्त नहीं। अब मेरा जुमला जिस पे आज की मैं अपनी गुफ्तगु इख्तिताम को पहुंचाता हूं, और वो ये है कि गोया मर्द को वो जो सवाब लेना है जो इतना था इतना था इतना था कि मदीने की औरतों के मुंह में पानी भर आ रहा था कि आखिर ये सवाब हमको क्यों नहीं मिलता, मर्द को वो सवाब लेने के लिए मैदान में जाना है, भूखा रहना है मैदान में, मैकडोनल्ड के बर्गर और पिज्जा हट के पिज्जा नहीं आते हैं, वहां भूख है, वहां प्यास है, वहां तीर है, वहां तलवार है, वहां जख्म है, वहां दुश्मन सर के ऊपर है, वहां पत्थर है, वहां पे तमाम तकलीफें। औरत को यही सारी जहमतें अपने घर में बर्दाश्त करना, यहां तीर और तलवार नहीं है, कभी शोहर की बदजबानी होगी, कभी सास और नंदों का प्रेशर होगा, कभी बहू की नाफरमानी होगी, बात लंबी हो रही है, लेकिन ये उसका जिहाद। लेकिन जो असल जुमला मुझे कहना, मर्द को जिहाद का सवाब लेने के लिए बदर जाना है, ओहद जाना है, खंदक जाना है, खैबर जाना है, करबला जाना है, औरत के लिए रसूल बदर उसके घर में ले आए, ओहद उसके घर में ले आए, खंदक उसके घर में ले आए, खैबर उसके घर में ले आए, करबला उसके घर में ले आए, आपके लिए। यानी आजकल तो एक, अब ये भोंडी मिसाल दे रहा हूं लेकिन वक्त नहीं, आजकल तो बहुत रवाज हो गया कि घर बैठे हर चीज मिल जाए, जो फ्री डिलीवरी एक सर्विस होती है ना कि लोग खाने भी घर में बैठे बैठे मंगवा लेते हैं, ग्रोसरी भी घर में बैठे बैठे आती है, बड़े बड़े आइटम, एक सहूलत है, एक फैसिलिटी है, लोग खुश होते हैं। औरत का बदर ओहद खंदक खैबर रसूल उसके घर में लेके आ गए, आप घर में बैठे ये सारा सवाब ले सकती हैं, कैसे ये इंशाल्लाह कल से बात शुरू होगी। आज वक्त बहुत ज्यादा गुजर गया है क्योंकि मगरिब का वक्त टकराने ना पाए, मेरी अपनी गुफ्तगू इख्तिताम को पहुंची। मुझे बताया गया है कि कुछ सवालात भी हैं, मेरा तजुर्बा यह है कि सवाल इतने आते हैं कि चलें कम है अभी तो ठीक है, मैं कोशिश करता हूं। इसमें एक चीज मैं वाजे कर दूं कि मुझे
ये पता नहीं चला अब तक, मैं भूल गया, एक चीज मैं मिस कर गया एडमिनिस्ट्रेशन से पूछना कि जितने खवातीन यहाँ आई हैं जो रजिस्ट्रेशन कराया है वो किस किस की तकलीद में, क्योंकि मसाइल फिक अगर पूछे गए या अहकाम तो वो तो बहुत फर्क पड़ जाता है तकलीद से। नहीं खाली मसला ये नहीं होता कि 90% रहबर के मुकल्लिद हैं, एक भी अगर किसी ऐसे मर्जे का मुकल्लिद है जिसके मसाले में नहीं जानता एक भी, तो वजाहत करना पड़ती है। खैर ये मैं बाद में बात करूंगा, आज कोई ऐसा सवाल लग नहीं रहा है मेरे साथ। ये डायबिटिक की वजह से इस उम्र में जाके आंखें तो बहुत कमजोर हो जाती हैं। अब मैं आपको एक मसला शरीय बता रहा हूं अपनी तरफ से, ना इसको मजाक समझिएगा ना इसको सीरियस समझिएगा, फिर क्या समझिएगा मालूमात। यानी इतनी कमजोर हो जाती हैं आंखें इस उम्र में कम रोशनी में कि खवातीन के लिए मुझसे हिजाब भी वाजिब नहीं, मुझे नजर ही नहीं आती हैं औरतें, ना उनके बाल नजर आते हैं ना उनके चेहरे नजर आते हैं, बस एक हल्का सा एक इमेज सा है कि यहां कुछ बैठे हुए हैं। ये मैं बहुत सीरियस बात कर रहा हूं, मैंने कहीं मजाक भी नहीं, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि धड़धड़ आप स्कार्फ उतारना शुरू कर दें। तो ये सिर्फ मालूमात के लिए कि एक मसला ये, नाजिर मोहतरम से अपने आप को छुपाना वाजिब, ये एक लफ्ज है, हर एक से नहीं, जो छह महीने के बच्चे से वाजिब नहीं है हिजाब। खैर वो फिर बाद में बताऊंगा, वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा है। वो खवातीन, सवाल नंबर एक, वो खवातीन जो जिनकी वो एज है कि जिसमें बहुत ज्यादा जिस्मानी कमजोरी है, उनके वज़ाइफ दौरे गैबत में क्या हैं, क्योंकि कमजोरी के बाइस अक्सर खवातीन घरों तक महदूद रह जाती हैं। अच्छा आज की जो पूरी तकरीरी का इम्प्रेशन ये बना के जो बहुत ही सेहतमंद हट्टी कट्टी जवान रेसलिंग के मुकाबलों में हिस्सा ले लें उनकी भी जिम्मेदारी घर पहले, तो जिस्मानी कमजोरी तो बहुत बाद में आई। तो जैसा कि मैंने कल कहा कि यह गलतफहमी भी ना हो, आम औरतों के लिए कह रहा हूं कि घर में बैठना है, और यह गलतफहमी भी ना हो कि औरत को घर से ही निकलना है, असल जिम्मेदारी वो है, तो कल जब वो आएगी कि घर में बैठ के क्या करना है, वो इन खवातीन का भी मसला हल हो जाएगा कि जो एक आम जवान औरत को भी पहली जिम्मेदारी है घर को संभालना, उसमें जब आते आएंगी तो वो उन बुजुर्ग खवातीन के लिए या बीमार खवातीन के लिए भी होंगी। बहुत ही मुख्तसर याद कर दूं कि चौथे इमाम मैदान करबला में अल्लाह ने उनको बीमार किया जिसकी वजह से उनकी पूरी जिम्मेदारियां बदल गई, तो वो ये नहीं हुआ कि वो जिहाद में नहीं हुए, जिहाद का अहम तरीन पार्ट तो उन्होंने ही किया लेकिन जिम्मेदारी बदली। यूं नहीं बदल सकते थे, अगर वो मैदान जंग में मैदान जंग में जाकर तलवार चलाने के पोजीशन में होते तो जाना पड़ता अली अकबर की तरह से, तो वहां बीमार डाल के अल्लाह ने यह पैगाम दिया जो इस सवाल में कि कभी जिस्मानी कमजोरी की वजह से जिम्मेदारी बदल जाती है, माफ नहीं होती है। बाकी बातें इंशाल्लाह कल, एकदम से इतने सवाल आ गए हैं। कुछ लोग 40 के साथ सोग बढ़ा देते हैं, 9 रबीउल अव्वल तक सोग नहीं मनाते, क्या ये सही है? सोग किस तारीख तक मनाना, इसके लिए हमारे पास कोई भी मासूम की जानिब से इंस्ट्रक्शन नहीं आई है। 40 तक का तो है, 40 के बाद के लिए कोई हदीस हमारे पास नहीं। अक्सर उलमा एक जुमला कहते हैं कोई ऑथेंटिक हदीस नहीं, मैं कह रहा हूं नहीं, कोई कमजोर हदीस भी नहीं। इस मसले पे इमाम ने कुछ इरशाद नहीं फरमाया है, चुनाचे पहले सारी दुनिया में 40 तक शोक होता था, फिर शोक बढ़ा दिया जाता था। फिर लखनऊ में एक खास वाकया पेश आया और उस खास वाकये की वजह से 8 रबीउल अव्वल तक शोक करना पड़ा। तो चूंकि लखनऊ का असर पूरे इंडिया में था, यह बात हो रही है प्री पार्टीशन, बल्कि प्री पार्टीशन से भी 100 साल पहले की, तो सारी दुनिया में, सारे इंडिया पाकिस्तान, सब कॉन्टिनेंट इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश श्रीलंका, इसकी आजादारी में बहुत अहम हिस्सा लखनऊ का था, वहीं के उलमा आते थे, तो ये हमारे यहां रवाज बना। लेकिन इराक और ईरान में 40 ही था। फिर चूंकि मशहद में 8वें इमाम का रोजा है और वहां 29 सफर को 8वें इमाम की शहादत मनाई जाती है, मखसूसी होती है, तो वो फिर 40 से 29 सफर तक कहा कि 8 दिन भी नहीं, 7 दिन, क्योंकि 28 सफर तो रसूल खुदा की वफात है, तो ये बीच के 7 दिन का गैप क्यों, वहां तक ले जाओ। तो सारी चीजें सही हैं, लेकिन यानी सारी का क्या, सही का मतलब 40 तक कोई शोक कर रहा है वो भी सही, और कोई 29 सफर ईरान के हिसाब से
ईरान में जो आप में से गए 29 सफर की शब का दिन खत्म होकर रात लगती है, वही माहौल बन जाता है जो हमारे यहाँ नौ रबीउल अव्वल की रात को, कि वो रोजे का जो अलम है वो भी बदला जाता है, उसका रंग भी और बाकी चीजें। तो जो वहां तक करे वो भी सही है, जो आठ रबीउल अव्वल तक करे वो भी सही है, मगर तीनों सही, मगर एक बात और वो ये है कि ये फतवा है हमारे तमाम मशहूर मराजे का। अभी लफ्ज मशहूर मैं इसलिए मिला रहा हूं कि एक आध भी अगर किसी गैर मशहूर मर्जे की तकलीद में है, खैर उनका भी यही होगा, लेकिन कि आपके इलाके में ये बहुत अहम फतवा है, अगर टाइम से पहले शोक बढ़ाना, जो आपके इलाके का टाइम है उससे पहले शोक बढ़ाना आजादारी की तोहीन समझी जाए, आजादारी के खिलाफ समझा जाए, तो चाहे आप शोक बढ़ाएं कि ना बढ़ाएं, लेकिन आप उन तमाम चीजों का ख्याल करेंगे जो दूसरे आजादार कर रहे हैं। तोहीन आजादारी हराम है। तो उसमें बहुत सी ऐसी चीजें आती जो आम हालत में जरूरी नहीं, लेकिन अगर आपके यहां का ये बहुत अहम एक, देखिए 10 मिनट तो गुजर गए 6 के बाद और एक सवाल के जवाब में मैं अटक गया, ये एक बहुत अहम फार्मूला है कि बहुत सी हलाल चीजें इस्लाम में, कल मैंने कहा था ना कि कभी हलाल के जरिए से शैतान हराम तक ले जाता, बहुत सी हलाल चीजें मकामी हालात के तहत हराम हो जाती। इस्लाम कयामत तक का मजहब है, सारी कायनात का मजहब है, उसके उसूल हर जगह, लेकिन जमाने और जगह की तब्दीली से कुछ अहकाम बदल जाते हैं। बहुत फिलफौर अगर मैं एक मिसाल दूं तो आगा खामेनाई का फतवा नहीं, उनके यहां तो एहतियात अभी तक है लेकिन बाकी मराज मर्दों के लिए टाई पहनना हराम थी जब यह खाली क्रिश्चियन की निशानी, यानी आप दूर से देखें वो एक टाई लगाए हुए आपने कहा यह क्रिश्चियन आ रहा, लेकिन अब अगर यह खाली क्रिश्चियन की निशानी नहीं, खाली टाई देखकर आप उसका मजहब नहीं बता सकते, तो ज्यादातर महाराज कहते हैं अब ये जायज हो गई। जब हराम हुई थी तब भी इमाम की हदीस से हराम नहीं हुई थी, ईसाइयों की निशानी से, जब हलाल हुई इसलिए की निशानी खत्म है, लेकिन आगा खामेनाई स्टिल कहते हैं एहतियात वाजिब है टाई एहतियात वाजिब। आपने अगर मसाइल सीखे हैं तो एहतियात वाजिब तो सबसे पहले दिन हम लोग सिखाते हैं। और उल्टा मसाला, उल्टा भी मसाला, और वो है कि शतरंज बहुत सारे मराजे के हराम है, लेकिन इमाम खमेनी और आगा खामेनाई ने इसको जिस वजह से जायज करार दिया। तो ये जो एक फार्मूला है ना कि जमाना बदलने से कुछ हराम हलाल हो जाते हैं, कुछ हलाल हराम हो जाते हैं, हलाल हराम, उसमें आजादारी के खिलाफ कोई काम अगर आपके इलाके में तोहीन आजादारी समझी जाए, सॉरी मैंने ज्यादा टाइम ले लिया, लेकिन क्या करूं, आजादारी के हवाले से इतने कंफ्यूजन है आजकल कि इसको समझाना जरूरी था। अब सवाल यह है कि बच्चों को मीडिया के फितने से कैसे दूर रखें। खुद मैं सवाल करने वाले से अगर ये पूछूं कि क्या वो ये समझते हैं कि इसका 2 मिनट में जवाब या 3 मिनट में जवाब आ सकेगा, अगर समझते हैं तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही भोली भाली, ये पूरी तकरीर चाहता है, और तकरीर क्या है, ये पूरा एक अशरा चाहता है, क्योंकि मीडिया इतना फैल गया तो कम अज कम एक तकरीर तो होनी चाहिए, एक ना सही तो आधी, 2 मिनट में इसका जवाब नहीं हो सकता। सिर्फ एक जुमला कहूं कि कितना ही ज्यादा ये फैल जाए मोमिन को हथियार नहीं डालना है, यही करबला का पैगाम। अच्छा, ये फितना यहां भी आ गया है, ये भी वही चीज है कि LGBT जो पूरी दुनिया का फितना है, इससे बच्चों को कैसे बचाएं। मेरी मालूमात के मुताबिक बाकी दुनिया में तो वाकई ये कानूनी तौर पे फितना आया, यहां पर जो बहुत टॉप के तालीमी इदारे हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन जहां पे बहुत इलीट क्लास के बच्चे पढ़ते हैं और जिनका डायरेक्ट किसी किस्म का कोई लिंक बाहर के किसी इदारे से है, उनमें तो ये खराबी आई और आहिस्ता आहिस्ता आई है, इतनी तो नहीं आई है जैसे इंग्लैंड में या अमेरिका में या कनाडा में थी, लेकिन बाकी आम तौर पे तो ये चीज इतनी नहीं फैली। अब अगर इसका जवाब आसान, अगर ऐसे कॉलेज या यूनिवर्सिटी में आपका बच्चा या बच्ची पढ़ रही है जहां ये चीज भी पढ़ाई जाती है, इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी का तो वाकया बहुत मशहूर हो गया था, जो असाइनमेंट दिया था लेकिन वो तो फैल गया था, लेकिन अगर और भी कहीं है, क्योंकि इंग्लैंड से जो किताबें कोर्स की छपके आती हैं उसमें तो ये LGBT एक आम सी चीज है, तो ऐसे इदारे से अपने बच्चे को फौरन उठा लेना और स्टैंडर्ड में उससे निचले इदारे में दाखिल कराना जरूरी है, जिसके लिए इमाम ने एक जुमला था और इसी पे इस सवाल का जवाब मुकम्मल करता हूं। खिजर ने उस कश्ती को तोड़ दिया और उसको ऐबदार बना दिया कि ऐबदार हो जाए, लेकिन बची तो रहे ना जालिम बादशाह से,
बच्चे की वो बेहतरीन तालीम ना हो लेकिन कम अज कम ईमान सलामत रहे, ऐसे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से हटा लेना जरूरी। हो सकता है कि मीडिया पर भी ये चीज आ गई हो लेकिन वो फिर बात की चीजें हैं। मेरे पास सवाल इतने हैं कि मेरे हाथ पांव फूल गए हैं। अगर सिर्फ अपनी जिम्मेदारी पूरी ना करे तो औरत के लिए क्या हुक्म है? औलाद की जरूरियात पूरी करे जबकि रिस्क है। तो ये तो गालिबन सवाल पहले लिख लिया गया। मैंने बार बार कहा कि ये चीज अभी आएगी कि घर के बारे में आज मैंने इतना जोर दिया तो बाहर की कोई जिम्मेदारी नहीं, वो भी ये आएगी। अच्छा, जब औरत रिस्क हलाल के लिए काम कर रही तो क्या शरीयत ऐसे शौहर की, देखिए बहुत लंबी चौड़ी बात ना हो, औरत रिस्क हलाल के लिए जो काम भी करे घर के अंदर बैठ के करे, अगर वो घर से बाहर निकलती है तो शादीशुदा औरत के लिए शौहर की इजाजत लाजिम है। अगर शादीशुदा औरत है तो अलग मसला है, तो फिर वो जो इनके आगे सवाल थे औलाद की तरबियत, ये वो अभी तो गालिबन यहां पे यूरोप अमेरिका का माहौल नहीं बना, वहां तो एक आम सी चीज, वो आते हैं वो लोग हमसे सवाल करते हैं सेंसिस वाले, जी आप हैं तो कितने बच्चे हैं? हमने कहा चार हैं। अच्छा शादी हो गई? तो हम तो कहते हैं कि तो तरतीब उलट दी, आपको पहले पूछना चाहिए था शादी हो गई फिर ही तो औलाद होगी। कहते हैं जरूरी तो नहीं, और वाकई जरूरी नहीं, वहां औलाद पहले होती है शादी बाद में होती है। मेरे पड़ोस में न्यूजीलैंड की वजीर आजम ने अभी शादी की है जबकि औलाद उनकी कितनी बड़ी, तो लेकिन यहां तो अभी ये नहीं है ना। तो गैर शादीशुदा औरत उसके लिए औलाद मसला नहीं, शादीशुदा औरत शौहर की इजाजत जरूरी। अगर शौहर मना कर दे तो घर में बैठ के तो हर काम कर सकती, घर के बाहर नहीं। हराम हराम हराम, खाली शराब और सुअर और सूद नहीं, ये भी हराम। और फिर अगर शौहर की इजाजत उसको मिल रही है तो जिम्मेदारी फिर शौहर पर भी आएगी कि तुमने इजाजत दी तो क्यों दी है, पैसे के लालच में या पैसे की ख्वाहिश में? घर नहीं चल पा रहा, बीवी भी कुछ कमा के ला, तो तुम वो जिम्मेदारी भी अदा करो। और अगर वो मना कर रहा है तो औरत पर निकलना भी हराम है और अपनी घर की जिम्मेदारी को भी बरकरार रखना वाजिब है। कुछ चीजें इसमें से कल आ जाएंगी। अच्छा, मसला यह है कि कुछ सवालात अंग्रेजी में आए हैं और अंग्रेजी भी ऐसी है जैसे डॉक्टर हजरात लिखते हैं, तो मेरे लिए जब अंग्रेजी में आप सवाल करें मैं इसका जवाब नहीं दे पाऊंगा, तो कम अज कम एक बात का ख्याल करें कि आजकल तो हर एक के पास ये इंटरनेट वगैरह कंप्यूटर है ना, कम अज कम उसे टाइप करके ले आए ताकि मैं हिज्जे करके WHAT वॉट पढ़ तो सकूं ना। तो घसीट राइटिंग जो है ना वो बड़ा मसाला होती है, एक ही नुस्खा लेके आप पांच केमिस्ट के पास जाएंगे डॉक्टर को, पांच अलग अलग दवाइयां आपको मिलेंगी। खैर, तो एक आध सवाल का जवाब और बाकी कल इंशाल्लाह। मैं ज्यादा वक्त रखूंगा सवालात के लिए, लेकिन बेटर है इंतजामिया से भी और आपसे भी कि सवालात शुरू में दे दें ताकि मुझे अंदाजा हो कि कितने सवालात आने वाले हैं, उसके एतबार से मैं तकरीर को पूरा टाइम दूं कम कर दूं टाइम। मेरे अंदाजे से सिर्फ दो सवाल थे, 15 मिनट बहुत थे, एकदम से इतने सवालात आ गए। एक मशवरा है, अमल करेंगी तो आप ही का फायदा है। अच्छा, ये जो सवालात हैं ये भी मेरे ख्याल में थोड़ा सा शायद कल कवर हो और शायद बिल्कुल भी ना हो, बहुत पुराने सवालात हैं और ये ज़हूर इमाम तक तो शायद हल ना हो सके। अब मैं इशारा कर दूं, इशारा क्या पढ़ी दूं, जवाब नहीं दे रहा। सास और बहू घर के अंदर इनके दरमियान रिलेशन, रिस्पेक्ट, अथॉरिटी और लेवल, सास अफजल है या शौहर अफजल है, इसको जरा समझाइए। अब देखिए ये मसला आज का नहीं, सिवाय एक खातून के बाकी दुनिया की हर औरत को सास का मसला पेश आया। जनाब हव्वा महफूज थी, उनकी कोई सास नहीं थी, तो जनाब हव्वा की सास नहीं थी, बाकी हर औरत को ही मसला पेश आता है। और इसमें कुछ ज्यादतियां एक पार्टी से होती हैं, कुछ दूसरी से, बस। मैंने आपको समझे कि ये दो मिनट के सवाल में मिलियन ऑफ ईयर का मसला हल हो सकता, ये चमत्कार या मौजिजा तो नबी और इमाम भी ना दिखा सके। बाकी ये सवाल अब रख लीजिएगा, ये कल हमको दे दीजिएगा, इनको हम प्रायोरिटी देंगे कल। ये आखिरी सवाल, और इसमें जो इंग्लिश वाला है ना, इसको या तो आप लोग खुद टाइप करके हमको दे दीजिएगा। दूसरा है कि को एजुकेशन के माहौल में बच्चों को कैसे कंट्रोल करें, इसका जवाब भी इंशाल्लाह, ये तो मेरे मौजू में था, कल आएगा। इस वक्त हम एक अजीब क्या कहते हैं इंग्लिश में, शायद डेलीमा, मखमसे में फंसे।
अच्छी तालीम दिलवाना चाहते हैं तो को एजुकेशन ही वाले इदारे ही अच्छी तालीम दे रहे हैं, को एजुकेशन को अवॉइड करना चाहते हैं तो तालीम खराब हो जाती है। घर से इसका जवाब एक हल्का सा तो आ गया, कभी ऐबदार चीज बेटर है इससे कि पूरी चीज आपके हाथ से निकल जाए। लेकिन बाकी बातें इंशाल्लाह कल। परवरदिगारा आज रोजे जुमा है जो रोजे ज़हूर इमाम ज़माना भी है, ज़हूर इमाम ज़माना में ताजील फरमा और इस दौरान हमें अपनी तमाम जिम्मेदारियां अदा करके इमाम की फौज का सिपाही बनने की तौफीक अता फरमा। जो खवातीन इस सेशन में इस टाइम पर आ रही हैं इनको दुनिया और आखिरत की हर परेशानी से महफूज फरमा, इनकी हाजतें पूरी फरमा, हमें करबला वालों के साथ ही क़यामत में मशहूर फरमा के जन्नत में दाखिल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम।